एक बहुत बड़े अंतहीन स्काई में एक छोटा स्टार रहता था। उसका नाम था टिमटिम। एक सिंपल प्यारा सा नाम। टिमटिम दूसरे बड़े स्टार्स जैसा नहीं था। वो तो बहुत ब्राइटली चमकते थे, एकदम ग्रैंड डिस्प्ले। टिमटिम की लाइट छोटी थी, एक जेंटल हल्की सी चमक। वो अक्सर बड़े स्टार्स को बड़े औ से देखता था। उनकी ब्रिलियंस जैसे पूरी रात को भर देती थी। टिमटिम को खुद बहुत टाइनी लगता था, जैसे हमेशा अनदेखा। वो सोचता था कि क्या उसकी छोटी सी लाइट का कोई मतलब भी है। सच में इस ग्रैंड कॉस्मिक डांस में एक छोटा सा स्पेक। टिमटिम को अक्सर अंदर एक गहरा दुहक महसूस होता था। ये सैडनेस अनइम्पॉर्टेंट महसूस करने से आती थी। मेरी लाइट कितनी वीक है, टिमटिम धीरे से साय करता। इस क्राउडेड स्काई में मुझे कौन नोटिस करता है। सन तो कितना पावरफुल था, लाइट का किंग। मून इतना शांत, दुनिया को सिल्वर रोशनी से नहलाता था। दूसरे स्टार्स भी डैजलिंग पैटर्न्स बनाते थे। टिमटिम बस ट्विंकल करता, एक अकेला छोटा सा डॉट। उसे लगता था कि उसका होना किसी काम का नहीं। ये सोच टिमटिम की हल्की लाइट को और भी डिम कर देती थी। रात का स्काई एक बहुत बड़ा डार्क ब्लैंकेट जैसा था। टिमटिम को लगता था कि वो उसके इमेंस अंधेरे में समा गया है। उसने अपनी पूरी ताकत से ब्राइटर चमकने की कोशिश की, लेकिन उसकी चमक एक टाइनी शर्मीली फ्लिकर ही रही। दूसरे स्टार्स अपनी स्ट्रॉन्ग रेस से हंसते हुए लगते थे। टिमटिम को उनकी हंसी महसूस होती थी, या शायद वो इमेजिन करता था। इससे वो छोटा स्टार और भी स्मॉल महसूस करने लगा। वो विश करता कि काश वो बिग, बोल्ड और ब्रिलियंट होता, लेकिन वो तो बस टिमटिम था, छोटा हल्की रोशनी वाला स्टार, इस वाइड यूनिवर्स की ग्रैंडर में खोया हुआ। इसलिए टिमटिम अक्सर कॉस्मिक डस्ट के पीछे छिप जाता था। उसे अपनी बहुत स्मॉल प्रेजेंस पर शर्म आती थी। उसे इतना छोटा, इतना पावरलेस क्यों बनाया गया? ये सवाल उसके स्टेलर हार्ट में गूंजता रहता। साइलेंट देखते हुए स्काई से कोई जवाब नहीं आया, बस दूर बड़े ब्राइटर सोल्स की ट्विंकल। टिमटिम का स्पिरिट इस फीलिंग से हैवी हो गया। वो एक पर्पस के लिए, चमकने के रीजन के लिए तरसता था, लेकिन उसे बस अपनी ही इनसिग्निफिकेंस दिखाई देती थी। एक टाइनी लाइट जो बहुत कुछ और बनने का सपना देख रही थी। नीचे अर्थ पर एक टाइनी क्रीचर रहता था। यह क्रीचर एक फायरफ्लाई था, छोटा और एक्टिव। उसका नाम था फ्लिक, एक फुर्तीला सा नाम। फ्लिक को मेडोज और वुड्स में घूमना बहुत पसंद था। एक शाम फ्लिक यूजुअल से ज्यादा दूर उड़ गया। वो एक बहुत प्रिटी मूनबीम का पीछा कर रहा था। दुनिया एक्साइटिंग थी, नई नई स्मेल से भरी हुई। फ्लिक ने सन को नीचे जाते हुए नोटिस नहीं किया। अंधेरा चुपके से और काफी फास्ट आ गया। सडनली फ्लिक को रियलाइज हुआ कि वो तो खो गया है। फ्लिक ने अपना यूजुअल हैप्पी डांस करना बंद कर दिया। डर की एक लहर उसके टाइनी बॉडी में दौड़ गई। जाना पहचाना फॉरेस्ट अब बहुत स्ट्रेंज लग रहा था। ऊंचे ऊंचे ट्रीज डार्क, स्केरी, बड़े बड़े शेप्स बन गए थे। फ्रेंडली फ्लावर्स ने अपनी स्लीपी पेटल्स बंद कर ली थी। फ्लिक ने अपनी मदर, अपने फादर को आवाज लगाई, लेकिन सिर्फ पत्तों की सरसराहट ने जवाब दिया। फ्लिक बिल्कुल अकेला था और रात गहरी थी। उसे अपने घर वापस जाने का रास्ता ढूंढना था। उसकी अपनी छोटी सी लाइट अंधेरे के सामने बहुत छोटी लग रही थी। अंधेरा बहुत घना था, जैसे कोई भारी डार्क कपड़ा। फ्लिक को रास्ता नहीं दिख रहा था, एक कदम भी नहीं। उसका अपना टाइनी लैम्प, वो ब्लिंक ऑन एंड ऑफ हो रहा था। वो एक ब्रेव लाइट थी, लेकिन दुनिया बहुत बड़ी थी। फ्लिक की छोटी फायरफ्लाई आंखों में आंसू भरे। घर बहुत दूर लग रहा था, लेकिन कॉस्मिक जर्नी हर शैडो में खतरा छिपा हुआ लग रहा था। रात की हर आवाज से फ्लिक डरते मारे उछल पड़ता था। वो अपना वार्म पत्तों वाला बेड कैसे बनाता था। डिस्प्ले फ्लिक के छोटे से हार्ट में सुकून मिली। फ्लिक जानता था कि उसे ट्राई करना होगा, करेजियस बनना होगा। वो थोड़ा ऊपर उड़ा, कुछ देखने की होपिंग, कुछ भी, कोई लैंडमार्क, कोई जानी पहचानी शेप। लेकिन चारों ओर बस और ज्यादा अंधेरा था। हवा पेड़ों के बीच से स्केरी स्टोरी सुना रही थी। फ्लिक को अपनी एनर्जी कम होती हुई महसूस हुई। खो जाना और डरना बहुत टायरिंग काम है। उसे एक गाइड, एक छोटा सा साइन, एक होप चाहिए थी। अंधेरे में एक लाइट, बस यही वो प्रे कर रहा था। एक टाइनी फायरफ्लाई जो एक मिरेकल की विश कर रहा था। जैसे ही फ्लिक ने ऊपर देखा, डेस्परेट, थकी हुई आंखों से, उसे कुछ दिखा ऊंचे पेड़ों से बहुत बहुत ऊपर। लाइट का एक टाइनी सा स्पेक, एक बहुत सॉफ्ट सी चमक। वो बिग नहीं थी, डैजलिंग नहीं थी, बिल्कुल ग्रैंड नहीं थी, लेकिन वो वहां थी, एक स्टेडी जेंटल प्रेजेंस। ये छोटी सी लाइट टिमटिम थी,
आसमान में ऊंचा। टिमटिम जो सोचता था कि उसकी लाइट किसी काम की नहीं। टिमटिम जो खुद को इतना स्मॉल और अनसीन महसूस करता था। लेकिन फ्लिक के लिए वो टाइनी लाइट सब कुछ थी। वो एक प्रॉमिस थी, एक डायरेक्शन, एक गाइडिंग स्टार। फ्लिक ने अपनी बची हुई सारी लिटिल स्ट्रेंथ जमा की। उसून टिमटिम की हल्की दूर की ट्विंकल पर फोकस किया। वो टाइनी लाइट जैसे फ्लिक को बुला रही थी। इस तरफ छोटे बच्चे, मेरी जेंटल शाइन को फॉलो करो। फ्लिक उस होपफुल चमक की तरफ उड़ने लगा। ये एक स्लो जर्नी थी जिसमें बहुत एफर्ट लग रहा था। अंधेरा अब भी फ्लिक को पूरा निगलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अब फ्लिक के पास एक फोकस था, एक क्लियर टारगेट। टिमटिम की लाइट चाहे कितनी भी स्मॉल हो, डर को चीर रही थी। वो उस वास्ट स्केरी रात में एक लाइफलाइन थी, अपने टाइनी थके हुए विंग्स के हर फ्लैप के साथ। फ्लिक ने अपनी आंखें छोटे टिमटिम पर टिकाए रखी। स्टार की लाइट ओवरवेलमिंगली ब्राइट नहीं थी। उसून फ्लिक की सेंसिटिव फायरफ्लाई आंखों को हर्ट नहीं किया। वो बिल्कुल राइट थी, एक कंफर्टिंग सॉफ्ट सी चमक। धीरे धीरे स्टेडिली फ्लिक अंधेरे में आगे बढ़ा। पेड़ों के स्केरी शेप्स अब कम स्केरी लग रहे थे। फुसफुसाती हवा थोड़ी कम नील लग रही थी, क्योंकि ऊपर टिमटिम फेथफुली चमक रहा था। बहुत बड़े स्काई में एक छोटा कांस्टेंट फ्रेंड। और फिर फ्लिक ने उसे देखा, एक जाना पहचाना बड़ा बंदा, उसका घर, उसकी फैमिली, वो बस पास में ही थे। बहुत खुश होकर फ्लिक ने एक हैप्पी सी छोटी बज की उसूल ने कर दिखाया। उस डार्क और स्केरी रात से निकल गया। सब उस छोटे स्टार की वजह से जो इतनी दूर था। वो स्टार जिसकी लाइट मैटर करने के लिए बहुत छोटी लग रही थी, लेकिन फ्लिक के लिए वो मैटर करती थी, बहुत ज्यादा मैटर करती थी। जब सारी होप खो गई थी, तब उसूल ने रास्ता दिखाया। फ्लिक सेफली लैंड हुआ, उसका हार्ट थैंक्स से भरा हुआ था, प्योर डीप ग्रेटिट्यूड के साथ टिमटिम को ऊपर देखते हुए। बहुत ऊपर टिमटिम को फ्लिक के स्ट्रगल के बारे में कुछ नहीं पता था। वो अपनी यूजुअल सॉफ्ट अकेली ट्विंकल करता रहा। अब भी स्मॉल फील कर रहा था, अब भी काफी अनश्योर। फिर उसे एक टाइनी सी वार्मथ महसूस हुई, एक हैप्पी फीलिंग। ये फ्लिक का ग्रेटिट्यूड था, जो एक प्रेयर की तरह ऊपर आ रहा था। टिमटिम को पहले तो ये समझ नहीं आया, ये क्या था। जॉय की एक वेव, अनएक्सपेक्टेड और इतनी स्वीट। फिर उसून कॉस्मिक हवा पर एक हल्की सी विस्पर सुनी, थैंक यू छोटे स्टार, तुमने आज रात मुझे बचाया। ये फ्लिक का हैप्पी हार्ट था, जो उसकी प्रेज गा रहा था। टिमटिम सच में बहुत बहुत सरप्राइज था। टिमटिम ने सोचा, मेरी स्मॉल लाइट ने वो किया। उसू ने नीचे डार्क अर्थ की तरफ देखा। वो फ्लिक को नहीं देख सका, फायरफ्लाई बहुत छोटा था, लेकिन वो उस थैंकफुल विस्पर में सच्चाई फील कर सकता था। उसकी लाइट, उसकी टाइनी, हल्की और जेंटल लाइट, एक खोई हुई छोटी सोल को गाइड करने के लिए काफी थी। उसू ने एक डिफरेंस लाया था, एक बहुत बड़ा डिफरेंस। एक वार्मथ की फीलिंग टिमटिम के कोर में फैल गई। ये एक न्यू फीलिंग थी, एक हैप्पी प्राउड फीलिंग। सडनली टिमटिम को अब उतना स्मॉल फील नहीं हुआ। उसकी लाइट शायद बड़े ब्लेजिंग स्टार्स जैसी नहीं थी, लेकिन ये उसकी अपनी लाइट थी, यूनिक और बहुत स्पेशल। और उसका एक पर्पस था, एक वंडरफुल पर्पस। उनके लिए चमकना जिन्हें एक जेंटल गाइड की जरूरत थी। वास्ट ओवरवेलमिंग अंधेरे में होप देना। टिमटिम ने एनर्जी का, प्योर जॉय का एक सर्ज महसूस किया। उसकी लाइट थोड़ी और ब्राइटर ग्लो करने लगी, एरोगेंस से नहीं बल्कि नए कॉन्फिडेंस के साथ। एक क्वाइट स्ट्रेंथ, एक ब्यूटीफुल सॉफ्ट सी चमक। उस रात से टिमटिम अपने पूरे दिल से चमका। अब वो खुद को दूसरे स्टार से कंपेयर नहीं करता था। वो समझ गया कि हर लाइट की अपनी वैल्यू होती है। बिग हो या स्मॉल, ब्राइट हो या जेंटल, हर कोई मैटर करता है। टिमटिम ने गाइडिंग स्टार के अपने रोल को एम्ब्रेस किया। वो प्राइड से ट्विंकल करता था। उसकी लाइट स्टेडी और ट्रू थी, ये जानते हुए कि सबसे छोटी ग्लो भी किसी की लाइफ को लाइट अप कर सकती है। और इस तरह टिमटिम उस छोटे स्टार में अपनी शाइन पाई, बिगर बनकर नहीं बल्कि खुद जैसा है वैसा रहकर, और अपनी लाइट को नीचे की दुनिया के साथ शेयर करके।